डिसिप्लिन मतलब मन के खिलाफ जाना। मन कहे आराम करो और आप काम करो। मन कहे छोड़ दो और आप टिके रहो। मन कहे कल करेंगे और आप आज कर दो। डिसिप्लिन वही शक्ति है जो आदमी को गरीबी से बाहर निकालती है, और जो आदमी डिसिप्लिन सीख लेता है उसकी किस्मत खुद ब खुद बदलने लगती है। क्योंकि किस्मत कोई आसमान से गिरने वाली चीज़ नहीं है। किस्मत रोज़ बनती है, आपके उठने के समय से बनती है, आपके बैठने के ढंग से बनती है, आपके सोचने के तरीके से बनती है, आपके खर्च करने के तरीके से बनती है।